ਸਲਾਮ ਅਲੈਕਮ ਜੀ ਵੀਰ ਜੀ, ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ? ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੋ? ਲੋ ਜੀ ਵੀਰ ਜੀ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸ਼ੌਕ ਕਰੋ ਟੈਡੀ ਪੀਸ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸ਼ੌਕ ਕਰ ਲੋ ਤੇ ਰਾਬਤਾ ਫੇਰ ਕਰੋ। ਜਿਹਨੂੰ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਉਹੀ ਬੰਦਾ ਰਾਬਤਾ ਕਰੇ ਤੇ ਚਸਕਾ ਬਾਲਟੀ ਪਰਹੇਜ਼ ਕਰੇ। ठीक है, 5 नर ते 6 मादियाँ 11 पीस टैडी। ठीक है, शौक करो तो बड़ा तगड़ा सैटअप है। जिन्हों चाहिए ने वही बंदा राबता करे तो चस्का बाल्टी परहेज करे। लोकेशन डस्का कारगो पूरा पंजाब। हर बंदे नूं पता कबूतर चंगे तो म्यारी लिया के लाई दे ने। डेली वीडियो साड़ियाँ 2 तो 3 लगदियाँ। ठीक है, शौक करो तो राबता फेर करो। चस्का बाल्टी परहेज करे। जिन्हों चाहिए ने वही बंदा राबता करे। 3000 रुपये पर ने। ठीक है, 11 कबूतर ने माशाल्लाह। शौक करो ते राबता वही बंदा करे जिन्हों चाहिए ने। ठीक है, शौक करो। 5 नर ते 6 मादियाँ। ठीक है, कलरदार ते रंगीन ते माशाल्लाह तगड़े कबूतर है। चरसा वाला कबूतर वेखो माशाल्लाह तगड़ा। जिन्हों चाहिए ने वही बंदा राबता करे तो चस्का बाल्टी परहेज करे। लोकेशन डस्का कारगो पूरा पंजाब। इस तो बाद डब वाले कबूतर लगणगे। ठीक है, कबूतर हुण समझ लो कि डेली चंगे तो चंगा लगेगा। ठीक है माशाल्लाह। शौक करो परिंदियां दा। ठीक है, नंबर 0320 62 41 254। लोकेशन डस्का कारगो पूरा पंजाब। ठीक है, माशाल्लाह शौक करो। गेम बनाने वाले कबूतर। ठीक है, तगड़े कबूतर माशाल्लाह। शौक करो। नंबर 0320 62 41 254। लोकेशन डस्का कारगो पूरा पंजाब। माशाल्लाह खलो चेक करो परिंदियां दी, तगड़े कबूतर।